जी मीडिया ग्रुप के सारे दर्शकों को मेरे वालों प्यार भरी सत श्री अकाल। अज मैं पहुंच चुकी हाँ पंजाबी बाय नेचर की गोर रोड वाली लोकेशन के उत्ते जिथे दिवाली दीयां स्पैशल तैयारियां चल रही ने। दिवाली नूं खास बनाने के लिए पंजाबी बाय नेचर की एक कोशिश है जो इन्होंने टेंट लगाया हुआ है जिथे दिवाली की मिठाइयाँ दिवाली की स्पैशल ग्रीटिंग्स सब मौजूद ने। आओ एक बार तुहानूं दिखाते हैं कि की इत्थे स्पैशली पंजाबी बाय नेचर वालों रखा गया है। साडे नाल इत्थे मौजूद ने पंजाबी बाय नेचर के टीम मैंबरस यूवी ते मनप्रीत। ये दोनों बहुत मेहनत दे नाल कह सकते हैं जिहड़े इन्हां दीयां तैयारियां ने जिहड़ियां दिवाली दीयां तैयारियां दे विच बड़े दिनों तो लगे हुए ने। स्वागत है तुहाडा। सत श्री अकाल। थैंक यू। प्यार भरी सत श्री अकाल मेरे ते यूवी वालों। बिल्कुल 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 जी। तो ये तैयारियां दी चहल पहल असीं कल गल जरूर की सी, पर अज जिहड़ी चहल पहल मैं देख रही हाँ बाकमाल है। लाइटां पूरियां लग चुकियां, टेंटिंग पूरी तैयार है, डेकोरेशनस चंगियां। अच्छा लोकी जदों एंटर करते हैं किवें दा रिस्पॉन्स मिलता है? लोकी एक्चुअली सरप्राइज्ड होंदे आ बहुत ज़्यादा जदों एंटर करते हैं भी इन्नी सोहनी डेकोरेशन इन्नी तुहानूं किते भी ब्रैम्पटन दे विच नहीं देखण नूं मिलूगी, स्पैशली इस टाइम दे विच। ते जदों लोकी आंदे वो कहंदे पूरा इंडिया वर्गा माहौल कीता पिया। हाले तां कल नूं डीजे लगना, इत्थे आपां ऑटो रिक्शा खड़ा करना है, पूरे इंडिया वाली फीलिंग चखनी हैगी आ। सो वो चीज़ां लोकी देख के भी हले सरप्राइज्ड हो गए काफ़ी ज़्यादा। जिवें तुसीं देखिआ कि आपां मिठाइयां नाल दी नाल आपां बास्केट्स इत्थे बना रहे हैं, मिठाई दे प्लैटर्स बना रहे, बिल्कुल फ्रैश लोकां दे सामने बन रहे आ। सो इदां दी कोई भी नहीं हैगा कि पहलां दी पैक कीती होई जां किदां, बिल्कुल सारिਆਂ ਨੂੰ लाइव दिख रहा है। अच्छा प्री पैक्ड मिठाइयां ने है ना, कोविड की सिचुएशन को ध्यान च रखते हुए मिठाइयों भी देखिए तो बहुत सोहने तरीके नाल पैक करके रखा गया। जे कोई टेस्ट करने के लिए कह दिंदा तो फिर वो कस्टमर को किवें ट्रीट करते हो? सो बेसिकली जिदा तुहानूं पता है कि कोविड करके रिस्ट्रिक्शन करके आपां टेस्टिंग अलाउ नहीं की, इसलिए आपां प्री पैक रखी हुई आ सब दी सेफ्टी लई। क्योंकि नॉर्मली जो प्री पैक नहीं होंदी सीगी कि कस्टमर्स लाइक उदों चक लैंदे सी या टेस्ट कर लैंदे सी, राइट। सो हुण ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ कि कोविड ਦੀ ਵੱਧਦੇ ਹੈਗੇ ਕੇਸਿਸ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵਧੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨ ਲੈਣ ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। इवन पैकिंग्स मैं देख रही हाँ, आप गल करिए कि पैकिंग्स की वैरायटी होना एक बहुत वड्डी गल है। और इत्थे जिहड़ी मैं पैकिंग्स की वैरायटी देख रही हाँ बा कमाल वैरायटी है, छोटी तो लैके वड्डी दा एक वक्री चीज़ है। पर डिफरेंट तरह दी बास्केट्स रेडी की गई हैं कि किसी च कुछ मिलेगा किसी च कुछ पाया गया है। ये किन्नी देर तो तैयारियां चल रही सीगियां? सो ये बारे तुहानूं यूवी ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते क्योंकि टेक केयर करते थे सारे पूरे इवेंट। सो बास्केट्स मैं तुहानूं पिछली बार भी जो दस्सिया सीगा बास्केट्स एंड सारिया चीज़ों की एक्चुअली 1.5 महीने तो तैयारी चल रही सी, स्पैशली बिकॉज कोविड आपां नूं शिपिंग नहीं आ रही सी क्योंकि जिहड़ी बास्केट्स वगैरह आपां सब कुछ इंडिया तो आंदा, राइट, जिहड़े पैकेजेस एंड डब्बे एंड ऑल। सो ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ कोविड ਦੇ ਕਰਕੇ शिपिंग नहीं आ रही ਸੀਗੀ, बट लकीली शिपिंग आई तो आपां फिर स्टार्ट किया सारा कुछ ऑर्गेनाइज किया एंड हुण लकीली वधिया चल रहा है। टीम बहुत वधिया है, ਜਿਹੜੇ ਲਾਈਕ 150 प्लस ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਆ। ਲਾਈਕ ਤੁਸੀਂ ਉਧਰ ਦੇਖੋਗੇ ਹੱਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰਸ ਪੈਕ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੀ ਬਾਸਕਟ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਆਪਣਾ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਆ, सारा कुछ लाइव ही बन रहा है, इतना नहीं है कि कोई चलना पैक कर रही। अच्छा दिवाली दे मेले दियां रौनकां बहुत चंगियां ने दिवाली। अच्छा जो लोग आते हैं इवें हमेशा तुहानूं कॉम्पलीमेंट दे जाते हैं कि मतलब स्वाद आ गया मज़ा आ गया, तो दिवाली जिहड़ी धमाकेदार बनानी सी वो पंजाबी बाय नेचर ने कर दी। बिल्कुल बिल्कुल ये आंदे आ रोज़ आपां नूं हुणी मैनूं 2 मिनट पहले एक कस्टमर कह के हट रहे भी बिल्कुल इंडिया की फीलिंग चकवाई है तुसीं बहुत वधिया देखण नूं मिले। तुसीं खुद देख रहे हो कि तुहानूं एक ही छत थल्ले सब कुछ मिल रहा है, गिफ्ट हैम्पर्स मिठाई ड्राई फ्रूट्स एवरीथिंग, तुहानूं बाहर जाने की जरूरत ही नहीं। ਤੇ ਹੁਣ ਕੱਲ ਦੀਵਾਲੀ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਉਧਰ ਟੈਂਟ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਬਾਹਰ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਕੌੜੇ ਜਲੇਬੀਆਂ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਿਲੂਗਾ। ਸੋ ਅੰਦਰ ਵੀ ਲਾਈਨ ਅਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਸੋ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੇਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ, ਸਿੱਧਾ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। बिल्कुल मैं जान तो पहले खास करके लोकेशंस का जिक्र जरूर करना चाहवागी। पंजाबी बाय नेचर दियां 3 लोकेशंस ने, उन्हां तिन्नां दी जानकारी एक बार जरूर, तो खास करके इस लोकेशन की जिथे धमालां पैण वालियां आने वाले दिनों के विच भी। बिल्कुल इधर तो दिवाली वाला मेला ही चलना हैगा 5 तरीक तक। तो बाकी जिहड़ी हैगी अपनी फिंच ते लोकेशन हैगी आ, सो उत्थे भी सेम हैगा टेंट लग्या हैगा। एयरपोर्ट लोकेशन आ उत्थे भी टेंट लग्या, इन्ना नहीं हैगा तो छोटा आ बट इट्स रियली गुड। तुहानूं उत्थे भी जिन्नियां भी ऑप्शन जो तुहानूं इत्थे दिख रहा हैगा सारी ऑप्शनस तुहानूं उत्थे बास्केट्स थाल एवरीथिंग तुहानूं उत्थे भी मिलूगा। पकौड़े जलेबी वो भी तुहानूं उत्थे भी बाहर ही मिलूगे।
ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਗੌਰ ਰੋਡ ਵਾਲੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਫਰ ਨੇ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਨਾ ਹੈ। 3 ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬੀ ਬਾਈ ਨੇਚਰ ਸਰਵ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬੀ ਬਾਈ ਨੇਚਰ ਕਾਫੀ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ 3 ਲੋਕੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। For all the latest updates, please subscribe G Media Group and press the bell icon.